नागपूरमध्ये घडलेल्या एका मोठ्या ए टी एम चोरीचा छडा लावण्यात पोलिसांना यश आला आहे जरीपटका पोलीस ठाण्याच्या हद्दीत स्टेट बँक ऑफ इंडियाच्या ए टी एममधून लाखो रुपयाची चोरी झाली होती पोलिसांनी अत्यंत कमी वेळात आणि गुप्त माहितीच्या आधारे मुख्य आरोपीला अटक केली आहे नागपूरच्या जरीपटका परिसरातील पाटणकर चौकाजवळ असलेल्या स्टेट बँक ऑफ इंडियाच्या एटीएम मध्ये चार सप्टेंबर रोजी अडीचच्या सुमारास एक मोठी चोरी झाली अज्ञात चोरट्यांनी गॅस कटरचा वापर करून एटीएम फोडला आणि त्यातील आठ लाख बारा हजार चारशे रुपये लंपास केले या घटनेची माहिती बँकेचे ब्रांच मॅनेजर यांनी पोलिसांना दिली घटनेची माहिती मिळताच जरीपटका पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आला गुन्ह्याचं गांभीर्य लक्षात घेत पोलीस उपायुक्त निकेतन कदम सहाय्यक पोलीस आयुक्त सत्यवान बंडीवार आणि वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक अरुण क्षीरसागर यांच्या मार्गदर्शनाखाली एक विशेष तपास पथक तयार करण्यात आलं या पथकात सहाय्यक पोलीस निरीक्षक आशिष मोरखेडे आणि पोलीस उपनिरीक्षक मारुती जंगीलवाड यांचा समावेश होता या पथकाने घटनास्थळावरून मिळालेल्या तांत्रिक पुरावे सीडीआर एसडीआर आणि परिसरातील तीनशे पन्नासहून अधिक सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांची तपासणी केली या तपासामुळे आरोपींची ओळख पटली आणि पोलिसांनी सापळा रचून पंचावन्न वर्षीय आरोपी खुर्शीद अहमद निसार अहमद याला अटक केली तो मूळचा उत्तर प्रदेशातील प्रतापगडचा रहिवाशी असून सध्या नागपुरातील यशोधरा नगर परिसरात राहत होता पोलिसांनी आरोपीकडून चोरीची सतरा हजार चारशे रुपयांची रोकड जप्त केली आहे प्राथमिक चौकशीत आरोपीने इतर साथीदारांसोबत हा गुन्हा केल्याची कबुली दिली असून पोलिसांचा शोध घेत आहेत आरोपी खुर्शीद अहमदवार मुंबई आणि ठाणे परिसरात एकूण पंचवीस गुन्हे दाखल असल्याची धक्कादायक माहिती समोर आली आहे नागपूर पोलिसांच्या या कामगिरीमुळे सर्व स्तरावरून त्यांचं कौतुक होत आहे चार नौ दो हजार पच्चीस को सुबह एक ए टी एम रिपोर्ट हुआ था वो ए टी एम रिपोर्ट होने के बाद जब स्पॉट विजिट किया तो ऐसे समझ में आया कि तो गैस कटर का इस्तेमाल करके ये सब किया गया है और ये जो घटना है रात को ढाई बजे के करीब हुई थी और ये सब सामने आने के बाद तुरंत जरीपट्टा पुलिस स्टेशन के जो डिवीजन के ए सी पी है पुलिस स्टेशन के जो इंचार्ज है और पुलिस स्टेशन की डीबी टीम है जिसमें पी एस आई मोरखड़े और पी एस आई जंगवाड़ है यह सब लोगों ने तुरंत सी सी टी वी फुटेज चेक करना शुरू किया है और शुरू किया इसमें मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि लगभग हमने तीन सौ पचास से भी ज़्यादा कैमरा चेक किए हैं वो तो गाड़ी क्योंकि वहाँ पे ए टी एम के फुटेज में सीसीटी वी फुटेज में एक वाइट कलर की स्विफ्ट कार दिख रही है और ये जो संदिग्ध लोग हैं वो उसी कार में से उतर के ये चोरी को अंजाम दिया है इन्होंने तो वो कार कहाँ से आई और कहाँ गई ये दोनों तरफ बैक ट्रैक और फॉरवर्ड ट्रैक हमने किया और इसमें लगभग 350 कैमरा चेक किए हैं और हमने डंप डेटा जो है कुछ कॉल्स वगैरह हुए थे कि वो भी सब एनालिसिस किया उसके एनालिसिस के बेसिस पे हमने एक सस्पेक्ट को जीरो आउट किया जीरोइंग आउट किया और फिर वो सस्पेक्ट धरीपटका पुलिस स्टेशन की टीम वॉज सक्सेसफुल टू तो अप्रीहेंड दैट सस्पेक्ट फ्रॉम यशोदरा नगर वो अभी हमारे कस्टडी में है और उससे हमें लगभग सत्रह हज़ार चार सौ रुपये भी बरामद किए गए हैं कि जो पैसे यही एटीएम से चोरी हुए हैं ये भी वेरीफाई हो चुका है और लगभग टोटल आठ लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये इसमें चोरी गए हैं और इसमें ये जो सस्पेक्ट ये जो अक्यूज अपने कस्टडी में है इसने खुद कम्फेस किया है और उसने उसके जो अलग चार साथीदार हैं उनके भी नाम यहाँ पे लिए हैं और वो सब ये सब लोग यूपी के रहने वाले हैं तो अपनी टीम जो है यूपी में अभी है बाकी जो चार लोग अभी दे आर ऑन दी रन उनके पीछे है जल्दी से जल्दी उनको भी पकड़ लिया जाए ये पकड़े गए जो आरोपी है अपने कस्टडी में है उसका नाम खुर्शीद अहमद निसार अहमद है ये रहने वाला यूपी का है और इससे हमें सत्रह हज़ार चार सौ रुपये बराबर किए हैं हमने और बाकी जो चार आरोपी है ये भी यूपी के ही रहने वाले हैं और उनके ये रिश्तेदारी है ये क्लोज रिलेटिव है इनके नाम इनके फोटोज वगैरह सब निष्पन्न है जल्दी से जल्दी उनको पकड़ लिया जाए नागपूर पोलिसांनी दाखवलेल्या या तत्परतेमुळे आणि तपासामुळे गुन्हेगारांमध्ये पोलिसांचा धाक कायम असल्याचं पुन्हा एकदा सिद्ध झालं आहे या घटनेतील इतर आरोपी लवकरच पकडले जातील अशी अपेक्षा आहे